अभियान या ये बातें या ये ज्ञान सतत निरंतर चलता रहे, इसके लिए आपकी मेरी एक छोटी सी कोई एक एडजस्टमेंट हो जाए तो बहुत अच्छा। मैं ये चाहता हूं कि जो कुछ मैंने सीखा वो आप सीख लो। गोविंद भाई, वंदे मातरम। भाई, मेरे परिवार में 4 जनों को जुकाम हो गया था और नाक से पानी बह रहा था, और आपने जो उपाय बताया, अदरक का छोटा टुकड़ा, 1 काली मिर्च, थोड़ा गुड़ और 2 चुटकी अजवाइन, चारों को मिलाकर दिन में 3 बार खाना था, जिसके खाने के बाद पानी नहीं पीना था। हमने ये 2 दिन किया और पूरा का पूरा जुकाम ठीक हो गया। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।